शेतकरी मित्रांनो नमस्कार आपल्या पेजचे दोन लाख फॉलोअर्स आता नुकतेच पूर्ण झालेले आहेत अनेक महिन्यांपासून शेतीविषयी व्हिडिओ प्रसिद्ध केलेले आहेत थेट शेतामध्ये जाऊन शेतकऱ्यांचे प्रयोग त्यांचे काही पीक असतील किंवा त्यांची काही शेतीपूरक उद्योग असतील याची माहिती आपण घेतलेली आहे आणि त्याच्यामुळे अनेकांना फायदा होतो आहे आणि तुमच्या प्रतिसादामुळेच आज आपण दोन लाखाचा टप्पा पार केला आहे तर मित्रांनो या निमित्तानं मी सध्या संगमनेर तालुक्यातील एका छोट्या गावात आलो आहे आणि आपल्यासोबत पंजाब येथील बिरबल कंपनीची जी एम डी आहेत ते सुद्धा योगायोगानं आलेले आहेत आपन बंदा सुबह चर्चा करना रहा मैं भूषण बंसल बीरबल ग्रुप का एम डी हूँ मेरे को यहाँ का मास्टर बहुत अच्छा लगा और आपका पेज का बहुत अच्छा मार्केट में है और सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि आपके यदि आप लोगों को अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हो तो लोग भी आपको चाहते हो तो 200 के आपके 200 के पूरे कंप्लीट होने पे मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ थैंक यू एक्चुअल में हम पंजाब हरियाणा यूपी एमपी राजस्थान वहाँ पे तो काम कर ही रहे थे तो हमने एक मोशी में एग्जीबिशन लगाया तो हमने यहाँ पे इंट्रोड्यूस उसके बाद रोटाविटर इंट्रोड्यूस किया क्या था जब हम पंजाब हरियाणा तो जो सोशल मीडिया की पावर होती है वो तो ऑल इंडिया चली जाती है हमें कुछ किसान भाइयों को कमेंट आते थे भाई हमारे महाराष्ट्र में चलाओ तो हमारे महाराष्ट्र में पत्थर वाली जमीन है तो हमने आके देखा वाकई में है पत्थर वाली जमीन जो हमारी मशीन है उसमें क्वालिटी है उसके तो लिए कोई बड़ी बात नहीं है तो हमने उस चीज को सिद्ध भी किया डैमो लगाई लोगों का विश्वास बनाया और लोगों ने हम उसके ऊपर बहुत तो बढ़िया विश्वास कर रहे हैं और और भी करेंगे इनकम के मामले में आपका महाराष्ट्र का किसान हमारे पंजाब से आ गए हैं क्योंकि तो हमारे पंजाब में धान और गेहूं के पीछे पड़े हुए हैं लोग ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख से लेकर डेढ़ लाख तक का फसल होती है दोनों मिला के सौ मन जिसको हम पैंतीस से चालीस क्वांटल हमारे मैक्सिमम धान होती है और जो गेहूं है वो बीस क्विंटल होती है और उसका भूसा हो जाता है दो तीन ट्रॉली और ये बात सच है भी हमारा किसान बहुत आगे है क्या अभी हमारे वहाँ पे मशीन की टेक्नोलॉजी बहुत है आपके यहाँ पे धीरे धीरे टेक्नोलॉजी आएगी किसान तो आपका जैसे यहाँ पर हमने देखे बगीचे लगे लो हैं लोगों के सब्जी लगे हुए हैं तो बहुत अच्छा इनकम है लोगों का पाँच पाँच लाख रुपए पर एकड़ का इनकम है हमारे किसान इन चीज़ों के ऊपर नहीं काम कर रहे और आपके किसान बस एक ही चीज़ है जैसे यहाँ पे मैंने एक चीज़ देखी है जो जैसे जमीन पड़ी है पड़ी है अगर उनको जैसे हम पंजाब का भी रोटा वीटर इंट्रोड्यूस किए पहले लोगों का रोटा वीटर पर विश्वास बने थे फिर हम जहाँ पर लेज़र लैंड लेवलर लेके आएंगे वो लेज़र की मदद से जो आपके यहाँ पर ज़मीन को प्लेन करे आपके हमने जो जितना सर्वे किया आपके ज़मीन प्लेन ही है जिसका बहुत बड़ा कारण है भी जब बारिश आ जाती है तो जो आप उसको क्या बोलोगे जो डाउन जगह है वहाँ पे पानी जमा हो जाता है ऊपर वाला ऐसे रह जाता है तो मैं किसानों को सजेस्ट करूँगा कि आप जैसे हम बीरबल कंपनी से जुड़े पहले हम रूटावीटर फिर हम लेजर लैंड लेवलर लगाएंगे तो जमीन प्लेन होगी जब जमीन प्लेन होगी जब जीरो लेवल हो जाएगा जमीन का उसमें पानी की कंजम्पशन भी कम होगी उसमें फसल भी ज़्यादा होगी हमारे पंजाब में यह क्या है अभी पानी बहुत है अब तो चलो पानी धीरे धीरे अब अवेयरनेस आ रही है धीरे धीरे क्या अभी हमारे गाँव में हर जगह एक ट्यूबवेल लगा लगा पानी तो बहुत नीचे चला गया हुँ. अभी थोड़ा जैसे आपके यहाँ पे मैंने देखा किसान जो भी या तो बारिश का पानी लगाता है या फिर जो न, न, नदी का पानी वो लगाता है हुँ. हमारे अभी थोड़ा नदी पे पानी पे थोड़ा कंसंट्रेशन शुरू की है नहीं तो हमारे सब जगह बोरवेल लगे हुए हैं मित्रांनो त्यांच्या बोलण्यातून एक लक्षात आलं की आपण म्हणतो की पंजाबचा शेतकरी खूप पुढे गेलेला आहे तो खूप श्रीमंत आहे परंतु त्यांचा जो अनुभव आहे तो वेगळा आहे त्यांच्या मतानुसार पंजाबच्या शेतकऱ्यांपेक्षा महाराष्ट्रातला शेतकरी जो आहे तो आर्थिकदृष्ट्या खूप सक्षम आहे कारण त्याच्याकडे जे पीक घेण्याची जी पद्धती आहे त्या वेगवेगळ्या पीक पद्धतीमुळे तो जास्त उत्पादन घेतो पंजाबचे शेतकरी एक ठराविक जे त्यांचं उत्पादन आहे ते घेतात त्यांच्याकडे पाणी वगैरे सगळ्या गोष्टी जरी असल्या तरी महाराष्ट्रातला शेतकरी हा जो आहे तो वेगवेगळे प्रयोग करत राहतो आणि त्या माध्यमातून तो उत्पन्न मिळवतो असं त्यांचं एक मत आहे शेतकऱ्यांशी संबंधित आणि शेतकऱ्यांना एक नवी दिशा देण्यासाठी आपण भविष्यामध्ये दे सुद्धा प्रयत्न करणार आहोत तर तुम्ही या पेजला फॉलो करा धन्यवाद